अरे रंग लगाना है तो इस बार मोहब्बत का रंग लगाना, क्योंकि नफरत के रंग से तो पहले ही दुनिया रंगी हुई है। गर्मी आ रही थी और सर्दी जा रही थी, फिर दोनों में टक्कर हो गई। अब दोनों को याद ही नहीं आ रहा है कि कौन आ रहा था और कौन जा रहा था। मुझे एक बात समझ नहीं आती, ये शादी वाले स्थान को मंडप क्यों कहते हैं? अरे इसे घटना स्थल क्यों नहीं कहते? अरे होली पे रंग खेलने के बाद ही पता चलता है कि फेस वॉश कितना भी लगा लो, रंग तो कपड़े धोने वाले साबुन से ही निकलेगा। दोस्तों होली आने वाली है, तो किसी ने पानी की बचत पर ज्ञान पेला तो ठीक नहीं होगा, क्योंकि मैं वही पानी इस्तेमाल करूंगा जो मैंने ठंड में नहीं नहा के बचाया था। होली आ गई है दोस्तों, खूब जमकर होली खेलना। अरे अपनी साली से नहीं, पड़ोस वाली भाभी से। अरे पानी बचाना है तो साल में 364 दिन बचाए, परंतु होली अवश्य मनाए। अरे बदलना है तो अपना व्यवहार बदलिए, त्योहार नहीं। होली आ गई है दोस्तों, आप सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान आपकी पिचकारी का प्रेशर हमेशा बनाए रखे। हैप्पी होली। अरे होली को उतना ही लेना गिलास में कि घर वाले को निकलना न पड़े आपकी तलाश में। गाइस, होली पे आप जितना लड़खड़ाएंगे देश की अर्थव्यवस्था उतनी ही मजबूत होगी। हाँ। हेलो बाबू। हाँ? मैंने सुना है 7 फरवरी को फूलों की कमी रहेगी। अरे तुम संकोच मत करना, तुम मुझे गोभी का फूल ही दे देना, मैं उसकी सब्जी बना लूंगी। अरे मोदी जी और अमित शाह जी अगर ऐसे ही 3-4 साल और रह गए तो स्कूलों में भी क्लास मॉनिटर बीजेपी के ही होंगे। होली के शुभ अवसर पर हमने भंडारे का आयोजन रखा है, तो आप लोग कृपया खर्चे में सहयोग करें। अरे दारू मेरी तरफ से रहेगा। सुनो जी, आज होली है, तुम जल्दी से जाकर बाजार से घर का सामान ले आओ। अरे ठीक है, जल्दी बताओ क्या क्या लाना है। तो सुनो, 1 किलो मैदा, 1 किलो शक्कर, आधा किलो सूजी, आधा किलो खोआ। बस? और कुछ? हाँ, और 1 कैरेट दारू भी ले लेना। सुनो जी, दारू पीने के बाद तुम बहुत अच्छे लगते हो। लेकिन आज तो मैंने दारू नहीं पी है। अरे आज मैंने पी है। गाइस, आप सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएं। अगर किसी को गब्बर मिल जाए तो उस साले से कह देना कि होली आज है। सभी भाभियों से अनुरोध है, कृपया अपने देवर को वहीं रंग लगाएं जहां जायज है, नहीं तो हम भी अपनी पिचकारी वहीं मारेंगे जहां नाजायज है। अरे न तकिया समझता है न रजाई समझती है, होली में देवर का दर्द तो सिर्फ भौजाई समझती है। सुनो जी। हाँ? मैंने आपके जन्मदिन के लिए इतने मस्त कपड़े खरीदे हैं कि पूछो मत। अरे वाह, तो लाओ दिखाओ। तो ठीक है, अभी मैं पहन कर दिखाती हूँ। जिंदगी में एक बात देखी है, मूर्ख आदमियों को पत्नियां बहुत सुंदर मिलती हैं। अरे तुम्हें तो मेरी तारीफ करने के सिवाय और कोई काम ही नहीं है। बात कुछ समझ न आई, कमी हमने पाई। अब मैं तुमसे तलाक लूंगी, तुम्हारे साथ एक भी दिन नहीं रहूंगी। पूछोगे नहीं क्यों?
ना, मैं तुम्हारे फैसले की कदर करता हूँ। अगर आपकी पत्नी आपका कहना नहीं मानती तो इतना ध्यान से मत सुनो यार, किसी की नहीं मानती। गाइस, 8 मार्च को होली है, सोच रहा हूँ दारू छोड़ दूं, लेकिन किसके पास छोड़ूं? सभी दोस्त तो गद्दार हैं, ये साले होली के पहले ही पी जाएंगे। होली आने वाली है, सोच रहा हूँ कलर से मनाऊं या सोनी टीवी से। सुनो, मैं तो तुम्हारे साथ ही होली खेलूंगी। अरे मुझे नहीं खेलना है तुम्हारे साथ होली। क्यों? क्योंकि मैं अपने पड़ोस वाली भौजी के साथ खेलूंगा, वो भी कपड़े फाड़ होली। हाँ, होली आ रही है, अब देखना पल पल में रंग बदलने वाले लोग भी बोलेंगे मुझे रंग मत लगाना। अरे मुझे रंग से एलर्जी है। सुनो, हाँ? अरे आओ थोड़ा मेरे साथ भी होली खेल लो। अरे खेलने को तो मैं तुम्हारी जिंदगी से खेल गई। ये होली कौन सी चीज है? अरे होली पे इतने पुराने भी कपड़े मत पहन लेना कि कोई रंग लगाने के बजाय रोटी दे के चला जाए। सुनो जी, आज तो होली मैं आपके साथ ही खेलूंगी। अरे मुझे नहीं खेलना है तुम्हारे साथ होली। क्यों नहीं खेलोगे मेरे साथ होली? अरे तुम्हारे साथ होली खेलने में मजा नहीं आता है। तो फिर किसके साथ होली खेलने में मजा आता है? अरे पड़ोस वाली भाभी के साथ। मुझे तो होली पे रंगों की जरूरत नहीं पड़ती है। अरे लोग मेरी बातों से ही लाल पीले हो जाते हैं। सुनो जी, कुछ चीजें सेहत के लिए बहुत हानिकारक होती हैं, लेकिन फिर भी उसे करनी ही पड़ती है। हाँ, जैसे कि शादी। मुझे एक बात समझ नहीं आती, होली तो रंगों से खेली जाती है, तो फिर लोग दारू क्यों पीते हैं? सुनो जी, क्या सुन रहे हो? अरे मोदी जी के मन की बात। अरे मेरी तो कभी नहीं सुनते। अरे जो तुम कहती हो ना, उसे मन की बात नहीं कहते हैं, उसे तो मन की भड़ास कहते हैं। होली पे रंग से ऐतराज करने वालों को कृपया रंग न लगाएं, बल्कि उन्हें कीचड़ में पटक पटक के नहलाएं। बड़े आए ऐतराज करने वाले। सुनो, हाँ? तुम मायके जाने के बाद इतना फोन क्यों करती हो? अरे मैं तुम्हें याद दिलाती हूँ कि टाइगर अभी जिंदा है। घर वालों ने कहा था दिल लगा के पढ़ाई करना, साला दिल तो लगा लिया, अब पढ़ाई नहीं हो रही है।